अगर आप सिबेरियन हस्की अपने घर लाना चाहते हैं तो कुछ जरूरी बातें ध्यान में रखें। सबसे पहले ये डॉग्स बहुत एनर्जेटिक होते हैं, तो आपको उन्हें रोजाना अच्छी एक्सरसाइज और समय देना पड़ेगा। सिबेरियन हस्की को ठंड पसंद होती है और गर्मी में उनका ध्यान रखना जरूरी है, वरना उन्हें हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं। दूसरा, उनका ग्रूमिंग काफी टाइम कंज्यूमिंग होता है। उनका बाल बहुत ज्यादा गिरता है, इसलिए आपको उन्हें रेगुलर ब्रश करना पड़ेगा। तीसरा, ये डॉग्स इंडिपेंडेंट होते हैं, उन्हें ट्रेनिंग में थोड़ा समय लग सकता है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका सिबेरियन हस्की आपके घर का एक अद्भुत और लॉयल मेंबर बनेगा।